ज्वालामुखी पृथ्वी की सतह पर एक ऐसा स्थल होता है जहां पृथ्वी के अंदर से लावा, गैस और राख निकलते हैं। ये तब होते हैं जब मैग्मा पृथ्वी की सतह तक पहुंचता है। ज्वालामुखी मुख्य रूप से 3 प्रकार के होते हैं: शीर्ष ज्वालामुखी, कंपोजिट ज्वालामुखी, सिंडर कोन ज्वालामुखी। दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी माउंट लुआ हवाई में स्थित है और ये दुनिया का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी है। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें